स्वीट आता है, तो मैंने देसी भुट्टा अवेलेबल होता है तो देसी लेती हूँ। उसके बाद हमने लिया है 2 कप बेसन और 1 नींबू लिया है, नमक लिया है स्वाद अनुसार जितना भी आप चाहें डाल सकते हैं, सौंफ लिया है और 4 लौंग लिए हैं। ये ली है मैंने अजवाइन की पत्तियाँ, इसकी जगह आप अजवाइन के दाने भी ले सकते हैं। मेरे पास फ्रेश अजवाइन होम किचन गार्डन में अवेलेबल है तो वहाँ से मैंने ले लिया था, तो इसका टेस्ट और अरोमा थोड़ी अच्छी आती है। नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और धनिया बारीक काटा हुआ और हरी मिर्च लिए 3-4, इसको हम मिक्सर में पीस देंगे। ये ग्रीन चिली और आधे कॉर्न के दाने हम मिक्सर में पीस लेंगे। अब हम इसमें चॉप किया हुआ धनिया, सौंफ और नमक, क्रश की हुई लौंग, कॉर्न के दाने, और जो हमने पेस्ट बनाया था कॉर्न का वो ऐड करेंगे। अजवाइन के पत्ते, नींबू का रस, ये सब डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और इसमें पानी ऐड करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। इस रेसिपी का एक सीक्रेट मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी। इसमें हमने 1/2 टीस्पून शुगर ऐड किया है। इससे हमारे पकौड़े एकदम खस्ता बनेंगे, कुरकुरे बनेंगे। और 1 स्पून हम इसमें गरम तेल ऐड कर देंगे। ये दोनों चीज़ें मिक्स करने से हमारे पकौड़े एकदम क्रिस्प बनेंगे। अगर आप स्पाइसी पसंद करते हैं तो थोड़ा चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब गर्म तेल में हम पकोड़े डाल देंगे। इन्हें मीडियम आंच पे ही फ्राई करना है। कुछ देर बाद इन्हें हम पलट लेंगे। ये पकोड़े फ्राई हो गए हैं। इन्हें हम टिश्यू पे ऑयल सोक करने के लिए डाल देंगे। बारिश के मौसम में गर्मा गर्म पकौड़ी झटपट बनाएंगे। इसके कुरकुरेपन के लिए जो मैंने स्पेशल ट्रिक्स यूज़ की है वो सीक्रेट जानने के लिए लास्ट तक आप वीडियो को ज़रूर देखें और अगर आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपके बीच इसी तरह से छोटे छोटे वीडियो लेकर आती रहूँगी।